वो तो ठीक है, कोरोना वायरस में खांसी है। मान लो इन वायरस में खांसी नहीं होती, दस्त होती, तो जो आजकल मोबाइल में जो खांसी में आवाज बोल रही है, इन जाके कॉलर ट्यून कहीं होती है आपने। No, no, no. एक बार इन कोरोना वायरस रो पापो कर जावे नहीं, तो और कभी जाऊंगी जब चीन जरूर जाऊंगा। और मान चीनिया ने होगरो, दाल बाटी चूरमो, खाटो और मिर्ची बड़ा है नहीं खाना होगा। हराम ज्यादा नाजोगा, कमीन, फिटोड़, रुड़िया, ए केड़ा केड़ा कीड़ा मकोड़ा, हाफ गोइडा, खा खा उन्दी भादरी चीजा खान पूरी दुनिया ने गला कर दिया, पूरी दुनिया ने काया कर दिया।